वीडियो में जब भी कोई टेक्स्ट आता है या फिर कोई फोटो आती है तो ये जो क्लिक का साउंड आता है इसको लगाते कैसे है आइए सिखाते हैं। सबसे पहले इंस्टा एडिट ऐप को खोलो, वहां पर अपनी टेक्स्ट लिखो, फिर अपनी पसंद का कोई भी फॉन्ट सेलेक्ट करो, फिर एडिट की जो मेन लाइन है उसको अपनी टेक्स्ट की स्टार्टिंग पॉइंट पर लेके जाओ। फिर यहाँ से ले जाने के बाद नीचे आपको ऑप्शन दिखेगा साउंड इफेक्ट का, यहाँ पर जाके सर्च करो माउस क्लिक। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, फिर जो भी आपको अच्छा लगे उसको सेलेक्ट करो। तो जैसे टेक्स्ट स्टार्ट होगा आपको ये क्लिक का साउंड सुनाई देगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को सेव कर लो, शेयर कर दो और इस पेज को फॉलो भी कर लो, क्योंकि इस पेज पे मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से एडिटिंग सिखा रही हूँ।